नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल टेक्निकल उत्तर प्रदेश में। यह वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट और यूजफुल होने वाली है। अगर आप भी यूज करते हैं मोटो का फ़ोन और आपके फ़ोन में कोई भी कॉल साउंड प्रॉब्लम है, मतलब आप कॉल पर बात कर रहे हैं, आपकी आवाज़ नहीं जा रही है, या जिससे बात कर रहे हैं उसकी आवाज़ आपके फ़ोन में नहीं आ रही है, ऐसी कोई भी दिक्कत है, ऐसी कोई भी प्रॉब्लम है तो 1 मिनट में सही हो जाएगी। आप अपने फ़ोन के सेटिंग्स में आ जाइए। यहाँ पे आने के बाद ऊपर आपको नेटवर्क एंड इंटरनेट का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करना है। सिम एंड मोबाइल नेटवर्क का ऑप्शन आपको इस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आप लोगों को यहाँ पे ऊपर सिम का ऑप्शन मिलेगा, आप सिम पे क्लिक करिए। आपको सिम पे क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस मिल जाएगा। आप थोड़ा नीचे आइएगा, नीचे आने पे एक ऑप्शन है 4G कॉलिंग, आप इसको भी ऑन कर दीजिए। और सबसे नीचे आइए, अगर आपके फ़ोन में वीवो 5G सबसे नीचे ऑप्शन है तो आप इसको भी ऑन कर दीजिए। अगर ये दोनों ऑप्शन है तो ऑन कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। अब इसके बाद बैक आ जाएंगे, पूरा बैक सेटिंग में आ जाते हैं। अब यहाँ पे थोड़ा नीचे आते हैं, साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आप लोग यहाँ पे कॉल वॉल्यूम यहाँ से आप कम ज़्यादा कर सकते हो। और नीचे आते हैं, एक ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है जो कि यहाँ पे क्राई स्टार देख सकते हैं, टॉक AI है। आप इस ऑप्शन को देखिए, अगर ऑन है तो ऑफ़ कर दीजिए, ऑफ़ है तो ऑन कर दीजिए। यही काम करना है। और एक काम करना है, ये आपको फ़ोन डायलर दबाए रखना है, फिर ऐप इन्फो का ऑप्शन शो होगा। जब आप इसको दबाए रखते हो, ऐप इन्फो पे क्लिक करते हो, स्टोरेज एंड कैश का ऑप्शन आप इस पर क्लिक करेंगे, लेफ्ट साइड ऊपर क्लियर स्टोरेज पे क्लिक करेंगे, डिलीट पे क्लिक कर देंगे। बस इतना काम करना है दोस्तों। कॉल साउंड से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो, सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। वीडियो अगर आपको यूजफुल लगे तो वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा।